नमस्कार दर्शक बंधु एमके पोल्ट्री ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में गणेश आपको पुणी थे स्वागत जनाऊँगी। आज आपण कड़कनाथ कुकुड़ार मार्केटिंग सम्बन्ध संपूर्ण अवगत कराई। तेणुक ये जो 3 मिनट भिडियोटी आपंकर मार्केटिंग समाधान बाट हो तेणुक आप भिडियोटी को लास्ट पर्यंत देखूँ। साधारणतः देखा गले से चाषी भाई मैंने मार्केटिंग करपारती जो मैंने कड़कनाथ कुकुड़ा बाबद आदौ जानी ना कि एडवर्टाइजमेंट कम करें ही मार्केटिंग करना। अन्य चाषी भाई मैंने मार्केटिंग कौन इश्यू रोनी। साधारणतः आम जाना पड़ो जे कड़कनाथ कुकुड़ा कहीं पालन कराए कारण या गोटे डॉक्यूमेंट गोटे करुँच कारण आप जो पर्यटन कड़कनाथ कुकुड़ा बाबद आदौ जानी ना से पर्यटन आप कस्टमर मानक आदौ बुझे पारे। तेणुक अति शीघ्र से जो डॉक्यूमेंट्रीटा अपलोड करी आम चैनल रे आशा करी आपण मानकर बहुत मात्रा सहमति मिलियो बोली। कड़कनाथ संबंधी तथ्य कहवा गले ए प्रोटीन एवं लिनोलिक एसिड मात्रा अन्य कुकुड़ा तुलन में अधिक रही है एवं कोलेस्ट्रॉल एवं फैट्र मात्रा कम रही है अन्य कुकुड़ा तुलन में। तेणुक कड़कनाथ कुकुड़ा को समस्त डाक्तर ठू आरंभ कर साइंटिस्ट पर्यंत समस्ते एफोर्ड कराउछंती कड़कनाथ कुकुड़ा खाइबापी। आपण माने निकट में जानीपारे धोनी कड़कनाथ कुकुड़ा करिया जाउछंती। कड़कनाथ कुकुड़ा खाइबापी कोहली को सजेस्ट आसीथिला साइंटिस्ट मानकर डाक्तर मानकर। तेणुक आपण माने समस्ते जानिथिबे जे कड़कनाथ कुकुड़ार विशेषत्व कौन। द्वितीय कहवा गले जदि एडवर्टाइजमेंट बाबद कहवा गले यह आपण जेहेतु आमर खेलाड़ी मानक रोगी मानक पई यह वरदान सदृश। तेणुक आपण समस्त खेलाड़ी मानक पाखरे पहुँचतु जमीती आमर कौन सी आमर लोकल स्टेट क्लब हो कि जिम हो कि आमर जेकोसी प्रकार डाक्तरखाना हो एथिरे आपण जदि पहुँची जदि आपण निजर एडवर्टाइजमेंट करिपारुछंती ताहले आपणकर मार्केटिंग रे कौन प्रकार समस्या आसबनी। अवश्य एवं मार्केटिंग रे कौन प्रकार समस्या नाही कारण 2 वर्ष पूर्व आम जो कड़कनाथ कुकुड़ा स्टार्ट करूँ से आमको बहुत मात्रा मार्केटिंग रो समस्यार सम्मुखीन होगा पड़ूला कारण से आमको लोक को बुझेवा पड़ूला। लोक मैंने टोटाली अवगत नथिले जे से माने कड़कनाथ कुकुड़ा कहीं खाइबे किंतु एवं वर्तमान सिचुएसन तार संपूर्ण उल्टा। आपण मैंने मत जब एडवर्टाइजमेंट करा गले आम जमी 2 वर्ष तले आम करूँ न्यूज पेपर रे तार कड़कनाथर विशेषत्व कौन कड़कनाथ कहीं खाइबा एगुड़ा जो संपूर्ण माने आम प्रिंट करिकी आम न्यूज पेपर रे छाड़ुलु। द्वितीय सबू जिम स्पोर्ट्स एकेडमी सबू समस्त सहित जाई आम जोड़ी होतुलु जहाँद्वारा आमर मार्केटिंग लेवल बहुत मात्रा बढ़ी। द्वितीय जिनस जदि आप कहवा गले कड़कनाथ कुकुड़ा को एत दर में बिकतुनि जहाँद्वारा आपंकर मार्केटिंग समस्या आसीज कारण कड़कनाथ कुकुड़ा जदि आप छाड़ुंट ताहले 4 मासरे पाखापाखि 1 केजी ओजन आसी जाऊँगी। जदि 1 केजी ओजन पर पाखापाखि आपको 300 टका खर्च करा पड़ुछि किंतु आप जदि 500 टका 600 टका 1000 टका जदि डिमांड करते ताहले कस्टमर खाइबा मात्रा कमी जाऊँगी। जदि आप पाखापाखि जो देशी कुकुड़ा दर जमी रोचे 400 टका 450 टका जदि आप बिकती गोटे कुकुड़ार 100 टका 50 टका मार्जिन रखी बिकती ताहले आपंकर मार्केटिंग कौन प्रकार समस्या आसबनी। जदि अंडा मार्केटिंग कहवा गले आप अंडा मार्केटिंग भल 2 पैसा रोजगार करेंगे जमी यार गोटे अंडा पिछा आप 3 टका रु 5 टका पर्यंत खर्च करेंगे कारण यह वार्षिक पाखापाखि बनराज टू अधिक अंडा देता है जहाँ 120 पर्यंत अंडा देता है। तेणुक यार अंडा प्रोडक्शन भल रही आपको अंडा उद्देश्य पालन करके यार अंडा पाखापाखि 8 टका रु 15 टका पर्यंत बिक्री करेंगे जहाँद्वारा आपंकर मार्केटिंग कौन प्रकार समस्या रही जहाँ कड़कनाथ समस्ते खाइबा इम्पोर्टान्स देवे देशी कुकुड़ा को भूली जाए। जदि आप प्रकार फार्मिंग करती ताहले आपंकर कौन प्रकार समस्या रही। आशा करछि आपको वीडियोटी भल लगी। जदि वीडियोटी भल लगी था निश्चित भाव गोटे लाइक करूँ। आम चैनल को जब नुआ कि आसान सब्सक्राइब करूँ। अन्य सांगसाथी मानक फार्मर भाई मानक शेयर करूँ जहाँद्वारा आम मोटिवेट होता है आपको यही प्रकार इनफॉर्मेटिव नॉलेज वीडियो प्रदान करने। धन्यवाद। जय हिंद।